हाय गाइस, इस वीडियो में जानेंगे कि जब एट द रेट को टाइप करने के लिए शिफ्ट प्लस 2 को प्रेस करते हैं तो ये टाइप नहीं होता है और डबल इन्वर्टेड कोमा टाइप हो जाता है। इसे कोटेशन मार्क भी बोला जाता है। शिफ्ट प्लस इन्वर्टेड डबल कोमे को दबाते हैं तो एट द रेट टाइप हो जाता है। इसका मतलब जो इसमें एट द रेट का चिन्ह है की जगह कोटेशन मार्क का चिन्ह आ जाता है और कोटेशन मार्क की जगह एट द रेट का चिन्ह आ जाता है। देख सकते हैं कि शिफ्ट प्लस 2 लिखा हुआ है, वहाँ ऊपर एट द रेट आता है, वहाँ यहाँ पर कोटेशन मार्क दिखाई दे रहा है और इधर जहाँ पर कोटेशन मार्क का चिन्ह आता है वहाँ पर एट द रेट दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये दोनों अपनी अपनी जगह से एक्सचेंज हो गए हैं। इसे सही कैसे करें, चलते हैं स्क्रीन की ओर। इसे सही करने के लिए कंट्रोल पैनल में जाना है। पर अगर कैटेगरी लॉन्ग में है इसे लार्ज में कर लें और यहाँ पर रीजन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर लें। इसके बाद ऐसी आइकन शो हो जाएगी। इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव में जाना है और चेंज सिस्टम लोकल पर जाना है। यहाँ पर यूनाइटेड किंगडम दिखेगा। ये प्रॉब्लम कब आती है, जब कंप्यूटर को इंस्टॉल करते हैं तब ये डिफॉल्ट रह जाता है या फिर कभी हमारे द्वारा सेटिंग चेंज कर दी जाती है और हमें ध्यान नहीं रहता है, तब ये समस्या आती है। इसे हमें चेंज कर देना है। यहाँ पर या तो इंग्लिश इंडिया कर दे, इससे इसका समाधान हो जाएगा, या फिर आप इसमें इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट भी चूज कर सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से इंग्लिश इंडिया लैंग्वेज बहुत ही सही ऑप्शन है। ओके कर देता हूँ। ओके करते ही ये बताएगा कि सिस्टम लोकल चेंज विल नॉट टेक फुल इफेक्ट ऑन द विंडो इज रिस्टार्ट। मतलब जो ये ऑप्शन है ये रिस्टार्ट करने के बाद ही सही होगा, इसलिए हमें इसे रिस्टार्ट करना होगा। रिस्टार्ट कर देते हैं। गाइस, जैसे ही आप शिफ्ट और एट द रेट पर देखेंगे तो एट द रेट का चिन्ह आ गया है। जैसे ही इसे प्रेस करेंगे एट द रेट टाइप हो जाएगा और वैसे भी आप शिफ्ट प्लस 2 को प्रेस करेंगे तो एट द रेट टाइप होता रहेगा। कोटेशन मार्क को टाइप करेंगे तो कोटेशन मार्क टाइप होता रहेगा। और वैसे आप देख सकते हैं कि जहाँ पर कोटेशन मार्क का चिन्ह आ रहा था वहाँ पर अब एट द रेट का चिन्ह आ गया है। इस तरह इस एरर का समाधान हो जाएगा। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट जरूर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटे पर क्लिक जरूर कर दीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।